नमस्कार दोस्तों। आज हम जानेंगे CRD बीमारी के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। CRD मुर्गी में होने वाली खतरनाक सांस की बीमारी है। CRD रोग होने के कारण, लक्षण और उपचार के बारे में आज मैं आपको संपूर्ण जानकारी बताऊंगा। ठीक है दोस्तों। CRD को दोस्तों कई नामों से भी लोग जानते हैं। इसका दोस्तों क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों CRD जो बीमारी है, बॉयलर हो देसी हो, सभी में आपको ये लक्षण आते हैं और बीमारी आती है। और टर्की में भी दोस्तों ये बीमारी आपको आती है, सर्दी की। ठीक है दोस्तों, बॉयलर में काफ़ी ज़्यादातर देखा गया है कि बॉयलर में यह बीमारी ज़्यादातर आती है। इसका आने का कारण है कि बॉयलर में जो ह्यूमिडिटी पावर होती है वो काफ़ी कम होती है, इसलिए बॉयलर में ज़्यादातर यह बीमारी पाई जाती है। तो दोस्तों यह बीमारी आती है, इसके कई कारण हैं, जैसे पानी की गुणवत्ता में, मुर्गी के पीने का पानी बैक्टीरिया और विषाणुओं से मुक्त होना चाहिए, साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए, मतलब केवल फार्म या शेड का नहीं बल्कि उसके खाने का, फीडर का, पीने की पानी का, ड्रिंकर का और दाना का या फीड का, जो बिछावन है उसका भी हमें ध्यान रखना है। इस सब में आपको साफ सफाई की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी पड़ती है। ये हमारे फार्म में हो गए। दूसरा दोस्तों, अगर आप चिक्स मंगा रहे हैं, वहाँ से भी आपके फार्म में आप CRD आ सकती है। जैसे आप किसी हैचरी से चूजा मंगा रहे हैं तो उस हैचरी में साफ सफाई नहीं हो, या उसके मदर पेरेंट जो बर्ड है जिससे अंडा निकला है, उस मदर जो मुर्गी अंडी दी है उसमें अगर CRD का हो या मुर्गे में CRD बीमारी आई हुई है, तो यह बीमारी आपके फार्म में आएगी उस अंडे के माध्यम से बच्चे में, और बच्चे से आपके फार्म में। तो इसीलिए ये सब चीज़ों पर आपको ध्यान देना होगा। तो दोस्तों अब हम जानते हैं CRD बीमारी अगर आपके फार्म में आ गई तो आप उसके लक्षण मैं आपको बताऊंगा, ताकि आप उसका पहचान कर सके कि हमारे फार्म में CRD आ गई है। तो हम इसको पहचान आपको बताते हैं कि आप कैसे कैसे पहचान कर सकते हैं। तो दोस्तों 1 नंबर में आप लिख लीजिएगा छींक आना, छींक आना। दूसरे नंबर में दोस्तों लिख लीजिएगा खांसी आना। तीसरे नंबर में दोस्तों आप लिख लेंगे सांस लेते समय घर घर की आवाज़ आएगा। ठीक है दोस्तों। चौथे नंबर पर आपको लिखना है मुंह खोलकर सांस लेना। जैसे मुंह खोलकर सांस लेने लगे तो आप समझिए कि CRD हमारे फार्म में, इस बर्ड में आ गई है। अब दोस्तों नाक से भी पानी आता है, इसमें आँख से भी पानी आता है। तो ये सब चीज़ों पर आपको ध्यान रखना होगा अपने बर्ड में कि ऐसा तो नहीं कर रहा है। दोस्तों मुंह को खोलकर हाँफना, जैसे आप कभी दौड़ लगाते हैं और कैसे मुंह खोल के हाँफते हैं, तो वैसे भी अगर हाँफ रहा है आपका बर्ड तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके बर्ड में CRD की लक्षण दिख रही है। दोस्तों अगर अंडे देने वाली मुर्गी में आपका अंडे जो दे रही है मुर्गी, वो अंडा कम कर देना, काफ़ी कम हो जाए अंडे, तो आप ये भी समझ सकते हैं, लेयर बर्ड का मैं आपको बता रहा हूँ कि उसमें भी CRD के लक्षण आ गए हैं। तो दोस्तों हमने जाना कि CRD के लक्षण जो हमारे फार्म में दिखेंगे उसको हम कैसे देख के और पहचान के और उसका इलाज करेंगे। सर्वप्रथम दोस्तों आपको बायोसिक्योरिटी पर हमेशा ध्यान रखना होगा, ताकि आपके फार्म में CRD या अन्य कोई भी बीमारी ना आए। बायोसिक्योरिटी का आप ध्यान रखते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपके फार्म में बीमारी कोई भी जल्दी नहीं आ पाती है। तो दोस्तों हमने लक्षण जाने,
क्या क्या जिंदा पक्षी में क्या लक्षण होता है वो देखकर हम बीमारी को पहचान सके। तो दोस्तों अब हम इसका इलाज भी जानेंगे कि हम इसको इलाज करके कैसे ठीक करें। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर आप हफ्ता में एक दिन अगर आप काढ़ा चलाते हैं तो आपके बॉडी में CRD आने की बहुत ही कम चांस होती है। ठीक है दोस्तों, अब हम आपको मेडिसिन 3-4 मेडिसिन के नाम बताएंगे, आप नोट कर लीजिएगा ताकि आपको कभी ऐसी परेशानी हो तो उसमें आप इस मेडिसिन का यूज करके और आप अपने बॉडी को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं एक आपको हर्बल मेडिसिन बताता हूँ। हर्बल के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, क्योंकि CRD अगर आपके फार्म में आ गए तो वेट लॉस का काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है और आपका वेट लॉस हो जाता है। तो ये सब भी लक्षण है, आप जान जरूर ले कि अगर CRD आ गई तो आपका अगर वेट जो मुर्गे का अगर 2 kg है तो वो आपका वेट 1 किलो 800 ग्राम हो जाएगा, 1 किलो 900 ग्राम हो जाएगा। तो इससे भी आप समझ सकते हैं कि आपका फार्म में CRD आ गई है। और इससे के CRD आने के बाद बहुत अनेकों प्रकार की बीमारियां आपके फार्म में आ सकती है। चलिए दोस्तों, तो हम अब मेडिसिन का नाम लिख लीजिए। दोस्तों पहला नंबर में है रेस्पोज। ये हर्बल मेडिसिन है और काफ़ी अच्छा है, मैं कभी कभी यूज करता हूँ। मेरे फार्म में ऐसे आता नहीं है, मगर कभी वैसा हुआ तो हर्बल का मैं यूज करता हूँ। रेस्पोज आपको बता। दूसरे नंबर पर दोस्तों आप लिख लीजिए CRD चेक। ये भी CRD के लिए काफ़ी अच्छा मेडिसिन है। तीसरे नंबर पर दोस्तों लिख लीजिए न्यू डॉक्सफोर्ड। ठीक है दोस्तों। चौथे नंबर पर लिख लीजिए टेट्रासाइक्लिन। ठीक है दोस्तों। पाँचवें नंबर पर लिख लीजिए वैनडॉक्स। दोस्तों मैं जो इतना 5 मेडिसिन आपको बताया हूँ, इसमें से कोई एक मेडिसिन आपको लेना है। ठीक है, और वही मेडिसिन आपको चलाना है। 3 दिन में आपको बेहतर रिजल्ट आपको मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आपको डोज जो होगा वो आप जहाँ से लेंगे वहाँ से भी आप दे सकते हैं। कौन सा आप मेडिसिन ले रहे हैं उस हिसाब से आपको डोज बता दिया जाएगा, तो आप वहाँ से भी पता कर सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप दवा ले लीजिएगा, उसके बाद आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको डोज बता दूंगा। और काढ़ा बनाने का जो प्रक्रिया है अगर इस पर आप कहेंगे तो मैं एक वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों वीडियो आप लोग को अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर नए लोग हैं तो पुराने दोस्तों के बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी के साथ दोस्तों मैं वीडियो को समाप्त करता हूं। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। धन्यवाद।